So good morning everyone. Okay, so today's topic is your hydrograph part 3. Okay, and the topic is unit hydrograph. Okay, see, the name itself suggests unit hydrograph. Okay, please remember this. We will see how, what is the definition and what we will learn. What do you mean by unit hydrograph? What are the different assumptions, okay, that we have to consider while constructing unit hydrograph? And what is the procedure, how to construct a unit hydrograph from the flood hydrograph? Okay, you all know flood hydrograph is what? It is the discharge versus time hydrograph for a given intensity of the rainfall, for a given duration of the rainfall with given value of ER, that is effective rainfall depth. Okay, so we will convert those flood hydrograph into the unit hydrograph. Okay, we will see how the steps, and based on those steps we will solve one numerical. Okay, so what is unit hydrograph? So it's, this is the definition. Okay, I have divided the definition into four parts. See, it is a direct runoff hydrograph. That means what? In order to construct unit hydrograph, what we have to do? First we have to convert the flood hydrograph into the direct runoff hydrograph. Okay, flood hydrograph is actually, it is the hydrograph corresponding to the total runoff. Okay, it is the corresponding to the total runoff, whereas direct runoff hydrograph is what? It is the hydrograph corresponding to only the direct runoff value. That is, the direct runoff are basically the surface runoff. Due to the surface runoff, what is the discharge value with respect to time? That is the direct runoff hydrograph. Okay, whereas in flood hydrograph, what is that? Due to the total runoff. Total runoff means it contains surface runoff, also it contains subsurface runoff. Total runoff means surface plus surface runoff, if joined together, if combined together, then what is the effect, what is the effect of those total runoff in the discharge value with respect to the time? Okay, that is the flood hydrograph. And direct runoff is what? We will subtract the subsurface, which is the base flow, and we will get direct runoff hydrograph. Okay, so for getting the unit hydrograph, what we have to do? We have to convert the flood hydrograph into the direct runoff hydrograph. Okay, this is clear. So now what is this? It is a direct runoff hydrograph produced by uniform storm. See, this is one kind of assumption. Storm must be uniform, okay, of a certain duration, resulting into the runoff depth of unity. That means here unity means 1 centimeter. That means what? A storm will occur, and the that storm will cause rainfall runoff depth of how much centimeter? 1 centimeter. Okay, look, there is one catchment area, rainfall is occurring, and the runoff depth that is created by that rainfall, that type of rainfall, is suppose 1 centimeter. Okay, so if such 1 centimeter runoff is created, and if it goes into the stream, then what is the discharge value? Okay, what are the discharge, or the plot of the discharge with respect to the time? That is your unit hydrograph. So what we have to do? First we have to convert all the flood hydrograph into direct runoff hydrograph. Then what we have to do? We have to find that direct runoff hydrograph for 1 centimeter. What will be the direct runoff hydrograph for 1 centimeter of effective rainfall, or runoff depth of 1 centimeter? Okay, so this is the main funda. Say for example, this is the discharge versus time. Okay, now this is the duration. Rainfall intensity will occur, say, for d hours. Okay, rainfall is occurring for, say, for example, d hour. Okay, and the depth of the rainfall, or the intensity, we can say here, not intensity, we have to say the depth of the rainfall that has been occurred with the with this type of precipitation is how much? R centimeter. So okay, so R centimeter is the depth of the excess rainfall which is occurred due to this kind of precipitation. Okay, now because of this precipitation, what is the type of the flow that we are getting? Suppose we are getting this type of the hydrograph. Okay, suppose
suppose this is the hydrograph that is obtained because of this as a result of d hour r centimeter er rainfall, okay, and this is the base flow. This is what, this is the subsurface flow, flow in the stream due to subsurface runoff, okay, due to subsurface runoff is this much. This is constant value, okay. Now as the flow is increasing, as the runoff is increasing, then what happens, your flow will increase, okay. So flow is increasing, it will reach maximum, then after some time it will start to reduce, okay. So this is what, this is actually, this is what, is this the DRH or is this the flood hydrograph? ये क्या है, ये वाला फ्लड हाइड्रोग्राफ है कि डीआरएच है? दिस ये कर्व, सी यू कैन सी बेस फ्लो इज इंक्लूडेड, वी आर इंक्लूडिंग द बेस फ्लो इन दिस कर्व, ओके. सो व्हाट इज दिस, दिस फ्लड और डायरेक्ट रन ऑफ हाइड्रोग्राफ? दिस इज द टोटल हाइड्रोग्राफ, टोटल रन ऑफ हाइड्रोग्राफ और द डायरेक्ट रन ऑफ हाइड्रोग्राफ? एनीवन? पुलक और शिमोन, हेलो. एंड टोटल हाइड्रोग्राफ, यस दिस इज द टोटल हाइड्रोग्राफ. व्हाई? बिकॉज़ वी आर इंक्लूडिंग द बेस फ्लो आल्सो इन दिस हाइड्रोग्राफ, ओके. हाउ वी आर गेटिंग दिस ऑर्डिनेट्स, दिस ऑर्डिनेट्स आर जस्ट गेटिंग, वी आर गेटिंग दिस ऑर्डिनेट्स बाय एडिंग बेस फ्लो विद दिस वन, ओके. सो बेस फ्लो इज इंक्लूडेड अंडर दिस कर्व, सो दिस इज द टोटल रन ऑफ हाइड्रोग्राफ, और वी कैन से दिस इज द d hour flood hydrograph, okay. But our unit hydrograph is what? Our unit hydrograph is the DRH, so we have to convert this into DRH. Anyone, how to convert this into DRH? How to convert the flood hydrograph into direct runoff hydrograph? Base flow ta minus korte hobe. Yes, very good. So we have to see same, okay, we have to subtract the base flow. See, we have subtracted the base flow, okay, but that will give you the direct runoff hydrograph. But here we are dealing with a unit hydrograph. That means what? This also has to be reduced. Okay, we have to convert this value also. R centimeter must be converted into 1 centimeter. Okay, then that DRH for 1 centimeter rainfall is the d hour unit hydrograph. Okay, so this is the main funda. There will be one more step in between these two. I will show you when we will do deal with the construction procedure. We will see. There will be one more step in between these two. Okay, this is the first, second, third. This is the third step. After third step, we will get this value. Okay, so ultimately, unit hydrograph is the direct runoff hydrograph. See here, base flow is not here, so this is direct runoff hydrograph, but for 1 centimeter of rainfall depth, not for r centimeter. Okay, say for example, it is 2 centimeter given. Then what happened? We have to convert this into 1 centimeter and corresponding graph that is obtained, DRH that we obtained is the d hour unit hydrograph. Okay, so concept was developed by Sermon, and there are some, based on it he has given some assumptions. Basically do type ka assumption hai, kya hai, ek hai main aur dusra kuch matlab basics hai, ek hai and others are also there. Okay, so in the basic, these are the two assumptions of the unit hydrograph. What is that? Time invariance and linear response. Time invariance का मतलब है कि suppose अभी बारिश हुआ, 2 घंटे का एक बारिश हो रहा है, ठीक है, 2 घंटे का suppose उसका run off depth जो create होता है because of that rainfall is suppose 2 centimeter, okay, so 2 centimeter जो excess rainfall देता है वो वाला बारिश 2 घंटे का हो रहा है, अभी हुआ, सुबह का morning में हो गया, 10 बजे से 12 बजे तक, ठीक है. सिमिलर टाइप का ही रेनफॉल फिर से सेम 2 आवर रेनफॉल, और उसका क्या बोलते हैं, डेप्थ जो भी है तुम्हारा 2 सेंटीमीटर जो भी था पहले, जो था वही वाला एक्सेस रेनफॉल दे रहा है 2 सेंटीमीटर, अब वो इवनिंग के 2 घंटे में हो रहा है, मतलब 6 बजे से 8 बजे रात को हो रहा है, ठीक है. एक हुआ सुबह, एक हुआ रात को, तो बिकॉज ऑफ दैट रेनफॉल वन वी विल गेट 1 हाइड्रोग्राफ इन मॉर्निंग, एंड बिकॉज ऑफ द सेम टाइप ऑफ रेनफॉल वी विल गेट अनदर हाइड्रोग्राफ इन द इवनिंग, ठीक है. सो एज पर दिस अजम्पशन क्या बोला गया है कि दोनों हाइड्रोग्राफ विल बी सेम, वो बारिश कभी भी हो, ओके, सुबह हो या शाम को हो, रात को हो, कभी भी हो, अगर इफ
it is occurring for same duration and same rainfall intensity, yeah, same rainfall depth, runoff depth create ho raha hai, then it will give the same response. Okay, same runoff response matlab hai, same discharge value, matlab graph will be same. Okay, so dekho, DRH for a given ER, okay, in a catchment is always same irrespective of when it occurs. Subah ho ya saam ho, lekin uska DRH same hi hoga. Okay, dono ka case ke liye. Linear response kya hai? See, linear response means what? It gives the direct relationship between the runoff and the effective rainfall. Matlab ki jitna barish ho raha hai, jis barish ki wajah se jitna runoff create hoga. ठीक है, बारिश मतलब क्या है, कितना डेप्थ ऑफ रेनफॉल जो हो रहा है, इफेक्टिव रेनफॉल हम लोग बोलते हैं 2 सेंटीमीटर का इफेक्टिव रेनफॉल ये है, ठीक है, और रन ऑफ आता है वॉल्यूम में, देखो दोनों, लेकिन यही है कि इतना सेंटीमीटर बारिश से इतना वॉल्यूम ऑफ रन ऑफ क्रिएट होता है, रिलेशन है ना, जितना ज्यादा डेप्थ ऑफ रेनफॉल इफेक्टिव रेनफॉल होगा उतना ज्यादा तुम्हारा वॉल्यूम रन ऑफ क्रिएट होगा, राइट, बारिश का जितना ज्यादा आएगा उतना ही तो क्या बोलते रन ऑफ होगा, राइट, सरफेस रन ऑफ होगा. सो इट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, दोनों डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, ठीक है. एग्जाम्पल जैसे कि सपोज एक सेंटीमीटर का इफेक्टिव रेनफॉल क्रिएट हो रहा है. अच्छा, इट आई सेव को रही नहीं, जस्ट अ मोमेंट. So, if एक सेंटीमीटर का बारिश हो रहा है, एक सेंटीमीटर का बारिश हो रहा है, उससे कितना रन ऑफ क्रिएट हो रहा है, सपोज y मीटर क्यूब रन ऑफ हो रहा है, ठीक है, तो अगर 3x ऑफ दिस, मतलब ट्रिपल अगर इतना सेंटीमीटर का बारिश होगा तो ऑब्वियसली रन ऑफ भी 3 times ही हो जाएगा. ओके, सो दिस इज द मेन फंडा है, लीनियर रेस्पॉन्स, मतलब कि जितना बारिश होगा वो लीनियरली तुम्हारा रन ऑफ भी उतना ही बढ़ता घटता रहेगा. ओके, से फॉर एग्जांपल ये कैचमेंट एरिया है, ओके, इस कैचमेंट एरिया में सपोज 1 सेंटीमीटर का बारिश हो रहा है, ठीक है, तो 1 सेंटीमीटर के बारिश के लिए सपोज डिस्चार्ज हमको आ रहा है कितना, 50 क्यूमेक्स, ठीक है. अब 2 सेंटीमीटर का होगा तो कितना आएगा, विथ बिकॉज ऑफ दिस एजम्पशन कितना होना चाहिए था, 50 का 2x हो जाना चाहिए था, क्योंकि ये 1 का 2x है, राइट. सिमिलरली जब 3 होता है तो ये जितना 1 के लिए होता था उसका 3x हो जाएगा, मतलब 1 सेंटीमीटर के लिए 50 था तो 3 सेंटीमीटर के लिए होगा 150, ठीक है. वैसे करते करते r सेंटीमीटर के लिए कितना हो जाएगा, r टाइम्स ऑफ 50 क्यूमेक्स. ओके, सो दिस इज द लीनियर रेस्पॉन्स, ठीक है, मतलब कि 1 सेंटीमीटर के लिए इतना है तो r सेंटीमीटर के लिए ये है सेम, जितना बढ़ रहा है सेंटीमीटर उतना ये भी बढ़ेगा, उतना टाइम से भी बढ़ेगा रन ऑफ भी. ओके, सो दिस इज द लीनियर रेस्पॉन्स. दिस आर द टू, क्या बोले थे, एक है टाइम वेरिएंस इनवेरिएंस एंड अनदर इज लीनियर रेस्पॉन्स. ये इंपॉर्टेंट है अजम्पशन. ओके, नाउ व्हाट आर द अदर अजम्पशंस, अदर अजम्पशंस आर इंटेंसिटी ऑफ द रेनफॉल विद इन द स्पेसिफाइड ड्यूरेशन इज यूनिफॉर्म, मतलब जो भी यूनिफॉर्मली आना चाहिए रेनफॉल, यूनिफॉर्म होना चाहिए, ठीक है, अनयूनिफॉर्म नहीं होना चाहिए. दूसरा क्या है, इफेक्टिव रेनफॉल इज यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड, और बारिश का पानी हर जगह यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट भी होना चाहिए, ठीक है. एंड द बेस टाइम ड्यूरेशन ऑफ द डायरेक्ट रन ऑफ हाइड्रोग्राफ इज कॉन्स्टेंट, मतलब DRH का, मतलब किसी भी सेंटीमीटर का तुम इफेक्टिव रेनफॉल का DRH ड्रॉ करोगे तो तुम्हारा बेस पीरियड क्या हो जाएगा, फॉर द सेम इट विल बी सेम. ओके, वो चाहे तुम जितना भी उसको जितना भी टाइम्स बढ़ाओ, जितना भी टाइम्स का अगर आता है तो, ठीक है, सो द बेस पीरियड विल बी सेम. देखो ये DRH x का भी यही है, x2 का भी यही है, x1 का भी यही है. सो दीज आर द assumptions, अदर assumptions ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ. ओके, नाउ कंस्ट्रक्शन, तो हम क्या बोले थे, मेन फंडा है कंस्ट्रक्शन का, फ्लड हाइड्रोग्राफ को DRH में कन्वर्ट कर दो, फिर DRH को यूनिट हाइड्रोग्राफ में कन्वर्ट कर दो. ओके, सो लेट अस एज्यूम दैट OF फ्लड हाइड्रोग्राफ का ऑर्डिनेट, अल्टीमेटली ग्राफ मींस व्हाट, ग्राफ मींस यू हैव टू ड्रॉ प्लॉट द ऑर्डिनेट्स, राइट, तुमको पॉइंट्स को प्लॉट करना है ग्राफ में. ओके, तो सपोज
ऑर्डिनेट्स मतलब है वाई एक्सिस का जो वैल्यू है. ओके सो वाई एक्सिस का अगर वैल्यू क्या क्या है इन योर फ्लड हाइड्रोग्राफ, ओ एफ नॉट, ओ एफ वन, ओ एफ टू, ऐसा. ठीक है, ओ फॉर ऑर्डिनेट, एफ फॉर फ्लड हाइड्रोग्राफ, नॉट इज मतलब कोई जीरो जब स्टार्ट हुआ बारिश का पानी, जब स्टार्ट हुआ बारिश, जब स्टार्ट हुआ फिर वन घंटे के बाद ये है, नेक्स्ट वन आवर के बाद ये है. ठीक है, ऐसे ऐसे करके बढ़ता जा रहा है टिल एंड. ओके, और बेस फ्लो को हम लोग डिनोट कर रहे हैं सपोज बी से, बेस फ्लो इज बी. ओके सो फर्स्ट स्टेप इज व्हाट, कंस्ट्रक्ट डी आवर डी आर एस फ्रॉम डी आवर फ्लड हाइड्रोग्राफ, मतलब कोई भी टू आवर थ्री आवर कुछ भी देगा उस फ्लड हाइड्रोग्राफ को हम लोग डी आर एस में कन्वर्ट कर देंगे, सेम आवर डी आर एस में कन्वर्ट कर देंगे. सो दिस इज द फॉर्मूला. ठीक है, सो डी आर एस को हम कैसे कन्वर्ट कर देंगे, ये जो फ्लड हाइड्रोग्राफ का ऑर्डिनेट्स है उससे हम लोग बेस फ्लो माइनस कर देंगे, देन वी विल गेट दी ऑर्डिनेट्स ऑफ डी आर एच. जैसे कि ऑर्डिनेट्स को हम लोग ओ से डिनोट कर रहे हैं, डी आर एच को डी से, और ये तुम्हारा वही जो स्टार्टिंग फर्स्ट आवर जीरो जब स्टार्ट हुआ, वन आफ्टर वन आवर ये है ऑर्डिनेट, मतलब डिस्चार्ज का वैल्यू. ठीक है, आफ्टर टू आवर, सॉरी ये टू होगा, आफ्टर टू आवर दिस इज द डिस्चार्ज वैल्यू, एंड आफ्टर एन आवर दिस इज द डिस्चार्ज कॉरेस्पॉन्डिंग डिस्चार्ज वैल्यू. ओके, मतलब कि ये है सपोज तुम्हारा फ्लड हाइड्रोग्राफ. फ्लड हाइड्रोग्राफ सी क्या क्या है, क्यों है, बिकॉज इट इज बेस फ्लो इज एडेड, मतलब इस वाले कर्व में तुम्हारा बेस फ्लो है. ओके, और सपोज आर सेंटीमीटर का एक रेनफॉल डेप्थ का जिसका ड्यूरेशन डी है उसके लिए फ्लड हाइड्रोग्राफ ये वाला है. ठीक है, तो इसका ऑर्डिनेट कौन सा होगा जीरो में, ऑर्डिनेट विल बी, अच्छा एट टी इक्वल्स टू जीरो व्हाट इज ऑर्डिनेट ऑफ द फ्लड हाइड्रोग्राफ क्या होना चाहिए, ये डायग्राम देखकर तुमको क्या लग रहा है? मतलब कि अगर t इक्वल्स टू जीरो है स्टार्टिंग जब, ठीक हाँ b, देखो ये वाला पॉइंट है ना, व्हेन t इक्वल्स टू जीरो ये वाला कर्व कहाँ पे टच कर रहा है, यहाँ पे टच कर रहा है y एक्सिस को. ठीक है, मतलब y का ऑर्डिनेट इज ये वाला जो है दैट इज b. ओके, अब जैसे जैसे बढ़ रहा है यहाँ पे वो चेंज होता होता जाएगा, ओ डी वन होगा, फिर सॉरी ओ एफ वन, ओ एफ टू, ओ एफ थ्री, ऐसा ऐसा करता जाएगा. ठीक है, नाउ व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू कन्वर्ट दिस इनटू डीआरएच. तो डीआरएच के लिए क्या करेंगे, रिमूव द बेस फ्लो फ्रॉम दिस हाइड्रोग्राफ, मतलब ये वाला पूरा माइनस कर देंगे, ये वाला ऑर्डिनेट जितना भी है इसमें माइनस कर देंगे. ठीक है, तो अब यहाँ पे माइनस करके देखो ये वाला नया आ जाएगा. ठीक है, इसको माइनस कर दिया, माइनस करके ये पूरा ये देखो ये बेस फ्लो उड़ा दिया. ठीक है, लेकिन दिस इज सेम, ये भी डी आवर है, ये भी डी आवर है, आठ सेंटीमीटर आठ सेंटीमीटर सेम, ओनली डिफरेंस क्या है डी आर एच में, ओनली डिफरेंस इज बेस फ्लो नहीं रहेगा. ठीक है, सो ये वाला है फर्स्ट स्टेप. सेकेंड स्टेप क्या करना है, नाउ व्हाट वी हैव टू डू, कुछ कुछ प्रॉब्लम में तुमको कैचमेंट एरिया नहीं दिया रहेगा, सॉरी कैचमेंट एरिया दिया रहेगा. ठीक है, और बोलेगा कि रन ऑफ निकालो. ठीक है, फाइंड द वॉल्यूम ऑफ द रन ऑफ या डेप्थ ऑफ द रन ऑफ निकालने के लिए बोलता है. ये कल वाला जो लास्ट में किए थे वही है. ठीक है, सो वॉल्यूम ऑफ द रन ऑफ इज नथिंग बट द एरिया अंडर द डी आर एच, मतलब कि तुम्हारा ये जो एरिया है पूरा इसके नीचे, दैट विल गिव यू द डायरेक्ट रन ऑफ वॉल्यूम, मतलब वॉल्यूम ऑफ द डायरेक्ट रन ऑफ ये पूरा एरिया. अब ये वाला एरिया फॉर नॉन लीनियर टाइप ऑफ स्ट्रक्चर, ट्रायंगल होने से क्या होगा, हम लोग ट्रायंगल का एरिया लेते हैं, ट्रैपेजॉइडल होने से ट्रैपेजॉइडल का एरिया फॉर्मूला यूज करते हैं, लेकिन अगर ऐसा है तो तब तुम्हारा वी हैव टू यूज दिस फॉर्मूला. ओके, ये जो फॉर्मूला है डेल्टा टी इज मतलब कितना ड्यूरेशन इंटरवल है, ओ डी जीरो, ओ डी लास्ट वाला, फर्स्ट वाला लास्ट वाला, डिवाइड बाई टू प्लस बीच का सबका एडिशन. ओके, ऑर्डिनेट्स, तो दिस विल गिव द वॉल्यूम ऑफ द डायरेक्ट रन ऑफ, ये रन ऑफ लिखा है लेकिन दिस विल बी डायरेक्ट रन ऑफ क्योंकि डी आर एच से निकाल रहे हैं. ओके, नाउ व्हाट इज द डेप्थ ऑफ द डायरेक्ट रन ऑफ, डेप्थ ऑफ द रन ऑफ विल बी क्या हो जाएगा बोलो तो, डेप्थ दिस इज द वॉल्यूम ऑफ द डायरेक्ट रन ऑफ. ओके, इतना मीटर क्यूब ऑफ वाटर मतलब रन ऑफ जनरेट हो रहा है एट अ पर्टिकुलर कैचमेंट एरिया, तो कितना डेप्थ ऑफ रन ऑफ जनरेट हो रहा है कैसे पता चलेगा, व्हाट वी हैव टू डू, वॉल्यूम पता है तुमको, कैचमेंट एरिया का एरिया पता है, देन कैन यू कैलकुलेट दैट, मतलब उस एरिया में कितना वॉल्यूम ऑफ वाटर जम गया है वो तुमको कैलकुलेट हो गया यहाँ से. ठीक है, एंड यू नो द टोटल एरिया ऑफ द कैचमेंट, so can you calculate what is the depth of the runoff that has been मतलब वहाँ पे हुआ है जम गया है, volume of runoff पता है कितना area में हुआ वो भी पता है, so what is the depth,
of the runoff? भाग कर दिली volume. Yes, volume by area, right? Volume is meter cube, area is meter square, so volume by area meter में आ जाएगा, ठीक है? So sorry, ये वाला होगा depth. Sorry, यहाँ पे volume आ गया. This is the depth of the runoff is equals to volume by catchment, okay? Depth हो गया, volume नहीं है. Depth of the runoff will be the volume by catchment. कई कई प्रॉब्लम में तुमको नहीं दिया रहेगा ये सब डेप्थ रन ऑफ डेप्थ आर का वैल्यू नहीं देता है ओके बट इन मेनी प्रॉब्लम्स दे विल इन द क्वेश्चन इटसेल्फ दे विल गिव यू दिस आर वैल्यू तो ये स्टेप करने का जरूरत भी नहीं पड़ेगा ओके बट इन मेनी प्रॉब्लम दे वोंट गिव यू दे विल जस्ट आस्क यू टू डिटरमाइन द आर तो ये वाला स्टेप फॉलो करना ही पड़ेगा ओके अब क्या करना है हमको ये वाला क्या था ये वाला DRH was for this DRH was for R centimeter okay and we have to construct unit hydrograph मतलब unit hydrograph क्या है it is nothing but the DRH only but for 1 centimeter ठीक है ये वाला graph क्या है DRH for R centimeter अब हमको चाहिए DRH for 1 centimeter that will give you unit hydrograph तो करना क्या है जितना भी ordinates होगा उसको हम R centimeter से divide कर देंगे okay देखो तो यूनिट ऑर्डिनेट्स यूनिट हाइड्रोग्राफ का ऑर्डिनेट क्या होगा डायरेक्ट जो भी निकाला हम लोग का ऑर्डिनेट्स डायरेक्ट रन ऑफ जो निकाला डिवाइडेड बाय आर ओके इफ आर इज द रेनफॉल डेप्थ अगर तुमको दिया है इफेक्टिव रेनफॉल डेप्थ आर है तो ठीक है नहीं तो हमको आर का वैल्यू जैसे कैलकुलेट किए थे लास्ट टू स्टेप में वैसे ही करना है ओके ये कैसे आ रहा है ये सिंपल वैसा ही वही जो लीनियर रेस्पॉन्स वाला ही फॉर्मूला 1 सेंटीमीटर अगर 50 दे रहा है तो आर सेंटीमीटर कितना देगा आर टाइम्स ऑफ 50 ठीक है सो तो हम लोग को अब क्या करना है आर सेंटीमीटर से 1 सेंटीमीटर में जाना है राइट वी हैव टू कन्वर्ट इफेक्टिव रेनफॉल आर सेंटीमीटर इफेक्टिव रेनफॉल दिया है अब हमको 1 सेंटीमीटर का इफेक्टिव रेनफॉल का डाटा चाहिए तो क्या करेंगे आर डिवाइडेड बाय आर कर लेंगे राइट वी विल गेट 1 तो सिमिलरली जो भी इन लोगों का करेस्पॉन्डिंग आर सेंटीमीटर का करेस्पॉन्डिंग 1 सेंटीमीटर का करेस्पॉन्डिंग डिस्चार्ज कितना है 50 है राइट 2 का कितना है 100 है वैसे आर का कितना है 50 आर था ठीक है तो अब तुमको बोला है कि 8 सेंटीमीटर से 1 सेंटीमीटर में कन्वर्ट करना है देन उसका ऑर्डिनेट को भी कैसे कन्वर्ट कर देंगे ऑर्डिनेट को भी हम लोग जस्ट डिवाइड कर देंगे मतलब r into 50 को हम लोग बाई r करके यहाँ पे देखो 50 आ जाएगा राइट सो दिस इज द फंडा मतलब क्या करना है हमको डिवीजन करना है डिवीजन बाई r तो यही दिया है ठीक है सो इन ऑर्डर टू ऑब्टेन द ऑर्डिनेट्स ऑफ यूनिट हाइड्रोग्राफ व्हाट वी हैव टू डू वी हैव टू डिवाइड द ऑर्डिनेट्स ऑफ DRH बाय द इफेक्टिव रेनफॉल डेप्थ व्हिच इज r ओके तो देखो अब ये यूनिट हाइड्रोग्राफ है तो इसलिए u के दिया है तो u नॉट विल बी d नॉट ss d नॉट बाय r ठीक है ऐसे ऐसे कर देना है ओके सो दीज आर द 4 स्टेप्स यही स्टेप फॉलो करना है ओके जैसे कि ये वाला हम लोग को आ गया था देखो DRH ये वाला फर्स्ट स्टेप से हम लोग को DRH आया था ना ये वाला ये है बेस फ्लो माइनस करके जो आया था अब इसको हमको कन्वर्ट कर देना है किसमें यूनिट हाइड्रोग्राफ तो उसके लिए क्या करना है जस्ट ये जिसका जितना भी ऑर्डिनेट्स यहाँ पे आएगा उसको हम लोग आर से डिवाइड कर देंगे ओके देन वी विल गेट दिस वैल्यूज न्यू वैल्यूज ऑफ ऑर्डिनेट उसको अगर प्लॉट करेंगे देन वी विल गेट दिस ग्राफ मतलब ये ऑर्डिनेट को इफ वी प्लॉट करेंगे If we plot these ordinates, new ordinates, then we will get this graph. And this graph is nothing but the D our unit hydrograph. ठीक है, 8 सेंटीमीटर के लिए ये था, तो 1 सेंटीमीटर के लिए corresponding DRH is this one, and that is the unit hydrograph. So, did you understand the step? क्या करना है हमको? फंडा? पहले flood hydrograph को DRH में convert कर दो. फिर DRH के ordinates को हम R से divide करके कैसे करेंगे? Flood hydrograph से सपोज ये वाला फ्लड हाइड्रोग्राफ था ठीक है इसको क्या कर देंगे हम बेस फ्लो हटा देंगे ठीक है सपोज इसका बेस पीरियड ये है इसका मैक्सिमम इज ये वाला है फ्लड हाइड्रोग्राफ का क्यूपी मैक्सिमम ये वाला है ओके दिस इज द डी आवर फ्लड हाइड्रोग्राफ ऑफ 8 सेंटीमीटर ईआर मतलब इफेक्टिव रेनफॉल इतना है ठीक है अब हमको क्या चाहिए सेकेंड स्टेप क्या था वी हैव टू कन्वर्ट दिस इनटू DRH तो DRH में हम कैसे कन्वर्ट कर देंगे जस्ट बेस फ्लो माइनस कर दो इस वाले से ऑर्डिनेट का बेस फ्लो माइनस करके देखो ये वाला आएगा ओके सो दिस इज द DRH लेकिन R सेंटीमीटर का ही है ये भी ठीक है अब हमको यूनिट हाइड्रोग्राफ चाहिए तो क्या करेंगे इसी को इस वाले का जो जो ऑर्डिनेट्स जो भी पॉइंट लोगे उसका जो भी ऑर्डिनेट्स आएगा उस ऑर्डिनेट्स को हम लोग डिवाइड कर देंगे R से देन वी विल गेट यूनिट हाइड्रोग्राफ ओके
So this is the unit hydrograph of 1 cm ER. So ऐसे करना है, okay? So clear? क्या क्या किया? Clear है ना? वो बात we will see application we will see in the next lecture, okay? How we will get, how we will use this concept, but before that we have to understand how to generate unit hydrograph, okay? In the next classes they will give you just unit hydrograph and will ask you to solve the problems. मतलब कोई application दे देगा कि ये unit hydrograph है, अब कुछ करो तुम लोग, इसका कुछ निकालो, ठीक है? We will see in the next lecture, okay? But before that we have to understand how this unit hydrograph is being generated. So देखो, this is a question. In a typical 4 hour storm, दिया है क्या? D hour is what? 4 hours storms, okay? Producing 15 mm of excess rain. So what is this 15 mm? ये 15 mm क्या है? टिपिकल डी आवर स्टॉर्म, 4 hour स्टॉर्म प्रोड्यूसिंग कितना इफेक्टिव रेनफॉल दे रहा है? एक्सेस रेनफॉल या इफेक्टिव रेनफॉल? 15 mm. सो दिस इज व्हाट? दिस इज आर, कैपिटल आर, ओके? यहाँ पे दे ही दिया है, ऑलरेडी दे हैव गिवन, सो नो नीड ऑफ गोइंग फॉर स्टेप 2 एंड स्टेप 3. हम लोग डायरेक्ट स्टेप 1 फिर स्टेप 4 कर लेंगे, ओके? सो 15 mm दिया है, फॉर्म अ बेसिन. The following flows in the stream. Flows मतलब discharge are recorded including the base flow of this much. मतलब जो भी stream flow निकल आ रहा है उसमें base flow included है. So यहाँ से जो भी graph आएगा, if we plot this discharge value with respect to time, what is that graph? Hydrograph. उसको क्या बोलते हैं? वो वाला hydrograph क्या है? इस वाले में देखो, ये discharge में क्या included है? बेस फ्लो इंक्लूडेड है, ठीक है? सो इफ वी प्लॉट दिस डिस्चार्ज वर्सेस टाइम, तो एक हाइड्रोग्राफ तो मिलेगा ऐसा वाला, जैसे हम लोग दिख रहा था, राइट? सो व्हाट इज दैट हाइड्रोग्राफ बेसिकली? वो क्या है? फ्लड हाइड्रोग्राफ है ना कि डीआरएच है ना क्या है? इफ बेस फ्लो इज इंक्लूडेड देन व्हाट इज दैट हाइड्रोग्राफ नोन एज? जिस हाइड्रोग्राफ में बेस फ्लो इंक्लूड होता है वो क्या होता है? डीआरएच होता है ना, फ्लड हाइड्रोग्राफ होता है? फ्लड हाइड्रोग्राफ. सो इफ वी प्लॉट दिस वन, ठीक है, ये है वाई एक्सिस, दिस एक्स एक्सिस. एक्स एक्सिस में टाइम होगा, वाई एक्सिस में डिस्चार्ज होगा. अगर हम प्लॉट करेंगे तो जो भी ग्राफ मिलेगा दैट इज द फ्लड हाइड्रोग्राफ, ओके? यहाँ पे बेसिकली हमको फ्लड हाइड्रोग्राफ दिया गया है, ओके? नाउ देखो, प्लॉट फ्रॉम द अबव डाटा हाइड्रोग्राफ, सिर्फ हाइड्रोग्राफ बोला है, दैट मींस व्हाट? दिस इज द फ्लड हाइड्रोग्राफ, ओके? ये जो भी हाइड्रोग्राफ मिलेगा दैट विल बी द फ्लड हाइड्रोग्राफ, ओके? फिर क्या बोला है? यूजिंग द सेम डाटा वी हैव टू फर्स्ट डिटरमाइन दी, ये है ऑर्डिनेट्स. देखो, ये है फ्लड हाइड्रोग्राफ का ऑर्डिनेट, मतलब ओ एफ नॉट, ओ एफ वन, ये सब है ऑर्डिनेट्स, ओके? अब यहाँ से हमको क्या चाहिए? यू एफ नॉट, सॉरी, ओ यू नॉट, ओ यू वन, ओ यू टू, ऐसा. मतलब कि क्या है? ऑर्डिनेट्स ऑफ यूनिट हाइड्रोग्राफ हमको कंस्ट्रक्ट करना है, ओके? एंड आफ्टर गेटिंग द ऑर्डिनेट वैल्यूज ऑफ यूनिट हाइड्रोग्राफ वी हैव टू प्लॉट इट अगेंस्ट द टाइम एंड वी विल गेट यूनिट हाइड्रोग्राफ, ठीक है? तो हमको पहले ऑर्डिनेट्स निकालो, फिर ग्राफ प्लॉट करना है, ओके? यूनिट हाइड्रोग्राफ का भी. और लास्ट में क्या बोला है? एस्टिमेट ऑल्सो एज एक्यूरेटली एज पॉसिबल द पीक फ्लो एंड द टाइम ऑफ इट्स ऑकरेंस इन फ्लड created by next 4 hours, मतलब same है duration, next 4 hour storm which produces 30 mm of excess rainfall, okay, during its 4 hour duration. अब बोला ये एक type का storm है जहाँ पे excess rainfall है 15, ठीक है? अब बोला गया है कि next 4 hour storm जब होता है वो तुम्हारा कितना mm का rainfall दे रहा है? excess rainfall, effective rainfall 30 mm का, ठीक है? तो in that case what is the पीक, मतलब डिस्चार्ज कौन सा होगा और कितने बजे, मतलब कितने टाइम में वो पीक डिस्चार्ज होगा, तो वो निकालने के लिए बोला गया है. एंड दिस इज द एप्लीकेशन ऑफ यूनिट हाइड्रोग्राफ. पुलक, यू आर आस्किंग मी कि व्हाई आफ्टर गेटिंग यूनिट हाइड्रोग्राफ हाउ वी कैन यूज इट, ओके? सो दिस इज द एप्लीकेशन. यही क्वेश्चन में तुमको एप्लीकेशन दिया गया है, ओके? वंस यू जनरेट यूनिट हाइड्रोग्राफ, ठीक है, वी कैन इजिली जनरेट फ्लड हाइड्रोग्राफ अगेन. मतलब पहले फ्लड हाइड्रोग्राफ से यूनिट हाइड्रोग्राफ किए, अब यूनिट हाइड्रोग्राफ से दूसरा फ्लड हाइड्रोग्राफ हम लोग बना रहे हैं, ओके? अब यूजिंग दैट फ्लड हाइड्रोग्राफ वी कैन इजीली कैलकुलेट व्हाट इज द मैक्स
डिस्चार्ज एंड टाइम ऑफ इट्स ऑकरेंस। क्लियर है प्रॉब्लम? प्रॉब्लम समझ में आया क्या पूछा गया है? फर्स्ट में बोला है कि तुमको फ्लड हाइड्रोग्राफ प्लॉट करो, तो उसके लिए तो कुछ चाहिए नहीं, ये दोनों डाटा ही चाहिए, ठीक है। सेकंड बोला यूनिट हाइड्रोग्राफ प्लॉट करो, तो यूनिट हाइड्रोग्राफ प्लॉट करने के लिए पहले तो हमको ऑर्डिनेट्स चाहिए। सो व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू कन्वर्ट दिस फ्लड हाइड्रोग्राफ डाटा इनटू यूनिट हाइड्रोग्राफ डाटा, ये सेकेंड वाले के लिए, ठीक है। थर्ड वाले के लिए क्या करना है? नाउ यूनिट हाइड्रोग्राफ डाटा हमको मिल गया, अब हमको फिर से फ्लड हाइड्रोग्राफ का डाटा चाहिए, ओके, यूजिंग दैट यूनिट हाइड्रोग्राफ। क्यों? बिकॉज वहां पे तुम्हारा दूसरा ये आर का वैल्यू अब चेंज हो रहा है, अगर सेम होता तो यही आ जाता, लेकिन आर का वैल्यू अब क्या हो रहा है, 3 सेंटीमीटर हो जा रहा है, ओके। तो पहले 1.5 सेंटीमीटर का दिया है, उससे 1 सेंटीमीटर का निकालो, फिर 1 सेंटीमीटर का यूज करके 3 सेंटीमीटर का निकालो। क्लियर? दिस इज द क्वेश्चन। नाउ लेट अस सॉल्व द प्रॉब्लम। सो क्या बोला है? फर्स्ट हमको दिया है ये वाला डाटा, देखो 15 सेंटीमीटर mm बोला है, मतलब कितना एक्सेस रेनफॉल है, 1.5 सेंटीमीटर। सो r इज योर 1.5 सेंटीमीटर, ठीक है। उसका कॉरेस्पॉन्डिंग ऑर्डिनेट्स हमको दिया है, उसको प्लॉट करके ये वाला ग्राफ निकल आ रहा है, उसमें इंक्लूडेड क्या था, बेस फ्लो इंक्लूडेड था, ओके। सो फर्स्ट स्टेप है क्या, रिमूव द बेस फ्लो। हमको फर्स्ट स्टेप क्या करना है, फ्लड हाइड्रोग्राफ से DRS में कन्वर्ट करना है। सो फर्स्ट स्टेप इज टू रिमूव द बेस फ्लो, ओके। फिर रिमूव द बेस फ्लो करने के बाद क्या है, मतलब कि ये जो ऑर्डिनेट्स है उससे हम लोग को माइनस कर देना है, 0.35 माइनस 1.76 माइनस 0.35 4.5 माइनस 0.35 माइनस करते करते जो ऑर्डिनेट्स आएगा, नया डिस्चार्ज का वैल्यू आएगा, दैट इज द डिस्चार्ज वैल्यू ऑफ DRH, ओके। तो वो DRH का है, ये मतलब ये सेकेंड वाले का है, ठीक है। अब ये वाला जब निकल आएगा तो करना क्या है, अब हमको वी नो यूनिट हाइड्रोग्राफ इज द DRH ओनली, लेकिन ऑफ 1 सेंटीमीटर। ये वाला DRH कितना का था, 1.5 का। अब हमको DRH 1 का चाहिए, तो क्या करेंगे, इसमें जितना भी ऑर्डिनेट है ये है 1.5 का, ठीक है। तो लीनियर रेस्पॉन्स हम बोले थे क्या है, अगर ये 1.5 का है तो 1 निकालने क्या करेंगे हम लोग, डिवाइड कर देंगे जो भी ऑर्डिनेट से, जो भी वन ऑफ का वैल्यूज है उसको हम लोग 1.5 से, मतलब आर से डिवाइड कर देंगे, ओके। तो डिवाइड द ऑर्डिनेट्स बाई 1.5, ओके। यहाँ से जो भी मतलब माइनस करने के बाद जो भी वैल्यू आएगा उसको फिर से हम लोग डिवाइड कर देंगे, ओके। डिवाइड करने के बाद, प्लॉट करने के बाद जो ग्राफ आएगा, दैट इज योर यूनिट हाइड्रोग्राफ। क्लियर? सो हमको ये प्लॉट करके दिखाओ। सो सपोज दिस इज द, ये दिस इज गिवन, टाइम दिया है, ठीक है, ऑर्डिनेट्स ऑफ 4 आवर फ्लड हाइड्रोग्राफ इंक्लूडिंग कंटेनिंग कितना, 1.5 सेंटीमीटर रन ऑफ, मतलब आर है तुम्हारा 1.5 सेंटीमीटर, ठीक है। उसका ऑर्डिनेट्स दिया है, ये सब है, ठीक है, मतलब ये वाला जो है तुम्हारा, ये जो है डिस्चार्ज, ठीक है, उस पर हम लोग यहाँ पे लिख दिया है। तो दिस इज द फ्लड हाइड्रोग्राफ डिस्चार्ज एंड दिस इज द बेस फ्लो। सो फर्स्ट स्टेप क्या है बोलो, यहाँ पे कौन सा कॉलम आएगा, व्हाट शुड बी द कॉलम हियर, this is the ordinate of flood hydrograph, this is the base flow. So first step kya tha, we have to determine the ordinates of, flood hydrograph se kya nikalna hai humko, direct run of hydrograph nikalna hai na, to direct run of hydrograph ka yahan pe humko kya chahiye, ye values chahiye, corresponding ordinates chahiye. To corresponding ordinates kaise nikal aayega, yahan wala first mein kya hoga bolo, to what will be the first value, 0, second will be 1.67 minus 0.35, मतलब base flow minus कर दो, okay, so देखो 0.35 minus 0.35, 0, 1.67 minus 0.35, 1.32, ठीक है, ऐसा करते करते पूरा जाएगा, so these ordinates are the DRH ordinates, okay, for 4 hour duration and excess rainfall कितना है, 1.5 का है, now what is the last step, यहाँ पे तुमको R निकालने का जरूरत ही नहीं है, so second step, third step, हटाओ, अब जाएंगे डायरेक्ट फोर्थ स्टेप में। फोर्थ स्टेप क्या था, यू हैव टू डिटरमाइन द ऑर्डिनेट्स ऑफ द यूनिट हाइड्रोग्राफ, ओके। तो यूनिट हाइड्रोग्राफ क्या है, दिस इज द ऑर्डिनेट्स ऑफ डीआरएच ऑफ 1.5 सेंटीमीटर रन ऑफ या रेनफॉल, ठीक है। तो हमको यूनिट हाइड्रोग्राफ चाहिए, यूनिट हाइड्रोग्राफ इज व्हाट, फॉर दैट वी हैव टू डिटरमाइन द ऑर्डिनेट्स ऑफ द डीआरएच बट ऑफ 1 सेंटीमीटर रन ऑफ रेनफॉल एक्सेस। ये वाला है 1.5 का DRH, तो हमको 1 सेंटीमीटर का चाहिए, तो क्या करना है, आप नेक्स्ट
divide divide right yes so our next step is to divide it by r r is your 1.5 okay so divide karo dekho 0 by something will be 0 only 1.32 by 1.5 0.87 4.15 by 1.5 2.7 so these are the ordinates of your unit hydrograph okay क्लियर है तो ये वाला तक हमको आ गया ओके तो फर्स्ट हमको क्या बोला था प्लॉट करने के लिए क्या फ्लड हाइड्रोग्राफ तो फ्लड हाइड्रोग्राफ प्लॉट करने के लिए वी नीड दिस कॉलम एंड दिस कॉलम ओके तो देखो ये कॉलम हमको चाहिए था अब इसको हम लोग प्लॉट करेंगे देन वी आर गेटिंग दिस काइंड ऑफ ग्राफ ओके सो दिस इज द फ्लड हाइड्रोग्राफ ओके एंड यहाँ पे देखो जीरो यहाँ पे है और समवेयर यहाँ से तुम्हारा स्टार्ट हुआ है मतलब कि ये कितना है दिस इज द बेस फ्लो ओके बेस फ्लो इज इक्वल टू कितना है 0.35 देखो ये वाला है 0.3 ये डेप्थ जो भी है दिस इज द 0.35 डिस्चार्ज वैल्यू ओके दिस इज द बेस फ्लो अब हमको यूनिट हाइड्रोग्राफ प्लॉट करने बोला है तो यूनिट हाइड्रोग्राफ प्लॉट करने के लिए क्या चाहिए टाइम वर्सेस डिस्चार्ज टाइम एंड दिस इज द ऑर्डिनेट ऑफ यूनिट हाइड्रोग्राफ मतलब इतना डिस्चार्ज है यूनिट हाइड्रोग्राफ का तो ये और ये लेकर अब हमको यूनिट हाइड्रोग्राफ प्लॉट करना है ओके देखो ये वाला तो है फ्लड हाइड्रोग्राफ के लिए फ्लड हाइड्रोग्राफ देखो एट जीरो योर रन ऑफ इज 0.35 एट टाइम इक्वल्स टू 2 योर डिस्चार्ज इज 1.67 देखो 1.67 करते करते प्लॉट करके ये वाला ये तो फ्लड हाइड्रोग्राफ का है ठीक है यूनिट हाइड्रोग्राफ के लिए हमको ये कॉलम और ये कॉलम यूज करना है ओके सो वी आर यूजिंग फर्स्ट कॉलम एंड द फिफ्थ कॉलम फॉर प्लॉटिंग यूनिट हाइड्रोग्राफ तो प्लॉट करके ऐसा आ रहा है देखो अब इसका स्टार्टिंग कहाँ से एकदम जीरो से ही है क्योंकि हमने बेस फ्लो को हटा दिया है ओके सो 0.87 एट 2 सो 2 में 0.87 है फिर 2.77 एट 4 में 2.77 है ओके सो वी हैव प्लॉट दिस सो दिस इज द यूनिट हाइड्रोग्राफ नाउ आफ्टर दिस कम्स द एप्लीकेशन यहाँ तक तो हमने सीखा है कि यूनिट हाइड्रोग्राफ कैसे बनाना है अब इसका आता है एप्लीकेशन दैट इज द थर्ड पार्ट मतलब कि अब यूजिंग दिस हाइड्रोग्राफ ओके ड्यूरेशन सेम होना चाहिए लेकिन जब भी हम लोग को बोलेगा कि दूसरा अगर हाइड्रोग्राफ निकालो बट ड्यूरेशन मस्ट बी सेम ये याद रखना है ओके मतलब पहले में 4 आवर्स का यूनिट हाइड्रोग्राफ था नाउ यूजिंग द 4 आवर यूनिट हाइड्रोग्राफ वी कैन डिटरमाइन द फ्लड हाइड्रोग्राफ ऑफ द सेम ड्यूरेशन ओके बट ऑफ डिफरेंट एक्सेस रेनफॉल डाटा ठीक है कैचमेंट की सेम मतलब यस यस ठीक है सो अब क्या करना है हमको कंस्ट्रक्शन ऑफ फ्लड हाइड्रोग्राफ फ्रॉम द यूनिट हाइड्रोग्राफ बट फॉर द सेम ड्यूरेशन ये याद रखना है नेक्स्ट क्लास में हम लोग डिफरेंट ड्यूरेशन का करेंगे ओके तो सेम ड्यूरेशन के लिए देखो ये हमको निकल आया था यूनिट हाइड्रोग्राफ लास्ट वाला पोर्शन से ठीक है अब क्या करेंगे हमको यूनिट हाइड्रोग्राफ से हमको What we have to do? Flood hydrograph से unit hydrograph से हम जा रहे थे तो क्या किया? Flood hydrograph से पहले DRH, फिर DRH से flood hydrograph, right? अब ऐसा उल्टा process करो। अब unit hydrograph से DRH आएगा, फिर DRH से flood hydrograph आएगा, उल्टा। जैसे पहले किया था, वैसे अब उल्टा जाएंगे, back में जाएंगे, ठीक है? तो यह है तुम्हारा unit hydrograph। तो flood hydrograph में convert करने के लिए क्या चाहिए? करो। Direct runoff hydrograph में convert करने के लिए क्या चाहिए हमको? ये भी तो डायरेक्ट रन ऑफ ही है बट ऑफ 1 सेंटीमीटर ठीक है लेकिन हमको अब कितना सेंटीमीटर बोला गया है 30 mm मतलब 3 सेंटीमीटर का चाहिए तो अब हमको कन्वर्ट कर देना है 3 सेंटीमीटर वाला डायरेक्ट रन ऑफ में ओके डायरेक्ट रन ऑफ हाइड्रोग्राफ में तो क्या करेंगे सिंपल मल्टीप्लाई जो भी ऑर्डिनेट्स आया उसको सिंपली मल्टीप्लाई कर देंगे 3 से तो ये वाला ग्राफ आएगा ओके अब ये वाला DRH है दिस इज नॉट द फ्लड हाइड्रोग्राफ वी हैव आस्क्ड यू टू फाइंड द फ्लड हाइड्रोग्राफ Now this is the DRH. अब DRH से flood hydrograph में जब जाएंगे तो क्या करेंगे? बोलो. What to do? How can we convert DRH? क्या करो? Base flow टक add कर दो. Yes, we have to add the base flow. Okay, then we will get. See, this is what 3 cm. Excess rainfall data for 4 hour flood hydrograph including base flow. So this is the main funda. अब उसको अगर graph में करेंगे तो क्या है? ये है तुम्हारा यूनिट आवर यूनिट हाइड्रोग्राफ ऑफ 1 सेंटीमीटर एंड 4 आवर ड्यूरेशन का ठीक है तो इससे हम लोग को क्या चाहिए ऑर्डिनेट्स फॉर 4 आवर सेम DRH बट फॉर 3 सेंटीमीटर तो क्या करना है ये 1 सेंटीमीटर का इतना है तो 3 का क्या होगा मल्टीप्लाई बाय 3 देखो ऑर्डिनेट्स को सब मल्टीप्लाई कर दिया 3 से
Now this is the DRH for 3 centimeter. Now we have to get FH for 3 centimeter. Okay. So उसमें क्या करेंगे? We have to simply add DRH से FH में करने के लिए we have to add the base flow. So this is the base flow. Now add. Okay. देखो ये plus this will give you this. So these ordinates are the flood hydrograph for 4 hours same duration of 3 centimeter excess rainfall. Okay. अब यहाँ से देखकर बोलो व्हाट इज द मैक्सिमम डिस्चार्ज. हमको क्या बोला है? मैक्सिमम डिस्चार्ज निकालो फॉर दिस कंडीशन, फॉर दिस 4 आवर 3 सेंटीमीटर रेनफॉल का मैक्सिमम डिस्चार्ज क्या होना चाहिए. सो व्हाट इज द मैक्सिमम डिस्चार्ज एंड टाइम ऑफ इट ऑकरेंस बोलो तो देखकर. 14.06. तो 14.06 देखो यहाँ से कितना मैक्सिमम आएगा 14.06 एंड द टाइम ऑफ ऑकरेंस इज स्टार्टिंग स्टार्ट से कितना 6 आवर्स. सो दिस इज द आंसर. ओके सो पीक फ्लो इज दिस मच एंड टाइम ऑफ इट्स ऑकरेंस इज 6 आवर्स आफ्टर द स्टार्ट ऑफ रेनफॉल. तो यही है एप्लीकेशन. ओके क्लियर? यस मैम. सो दिस मच आज के लिए यही करेंगे हम लोग, यहाँ तक ही करेंगे. ओके एंड इन द नेक्स्ट क्लास वी विल सी फर्दर एप्लीकेशन. अब क्या करेंगे फॉर डिफरेंट ड्यूरेशन. ओके दैट दिस वॉज फॉर द सेम ड्यूरेशन. And the next class we will see for the different duration. There are different methods, superposition methods, a bahut sara method hai that we will learn. Okay, clear? No doubt till now. How to construct unit hydrograph and how to construct other hydrograph using the unit hydrograph. Please, you have to go through this also. Okay, assumptions bhi bol deta hai kabhi kabhi karne ke liye. And also the ये construction भी बोल देता है in short notes. How do you derive unit hydrograph? कैसे derive करते हो? Okay. Okay then आज के लिए इतना ही है. Any doubt you can ask. चलो 5 मिनट जल्दी हो गया. Doubt थाकले जिज्ञेस करते पारो.